अस्सलामुअलैकुम ख़वातीन व हज़रात, खबरनाक में खुश आमदीद। मैं आज आपके साथ अपने भाइयों और अपनी बहनों के सामने कुछ बातें करना चाहता हूँ। उम्मीद है आपका भला होगा। जमहूरियत एक ऐसा दरिंदा है जिसके पर काट दिए जाए। सर परिंदा परिंदा जमहूरियत हैगा परिंदा, ये लोगों ने उन्होंने दरिंदा पेंट किया है। परिंदा एक ऐसा परिंदा है, शाबाश, जिसके पर काट दिए जाए, ज्यादा कटते ने तो वो बीमार पर बैठकर सिर्फ दाना खा सकता है। सर गलती सुनो, बीमार नहीं, दीवार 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 पर बैठकर सिर्फ दाना खा सकता है। जमहूरियत का हुस्न मैयत में पोशीदा है। केड़ी मैयत? और मैयत का ताल्लुक एको दम तुसी लोगों ने चिट्टियां साड़ियां पवाती हैं। मैयत नहीं, मईशत मईशत मईशत। हाँ जी। जमहूरियत का हुस्न हाँ जी मईशत में पोशीदा है। गुड। और मईशत का ताल्लुक बाजी सलामते के साथ है। बिलावल साहब की कही जा रहे हो? बाजी सलामती के साथ नहीं, बजा तौर पर सलामती के साथ है। मैंने भी पुठा करता जी, पता नहीं की मैं लिखा था की कही जा रहे हो? मईशत का ताल्लुक पुठा है। ये क्या है? बजा तौर पर सलामती के साथ है। बजा तौर पर सलामती के साथ है।